धुबुरी रजा कौन? धुबुरी रजा बदरुद्दीन आजमल रकिबुल हुसैन नहय। रकिबुल हुसैनक धुबुरीबासीये चिनिये नापाय बुली मंतव्य करिछे बदरुद्दीन आजमले। आर रकिबुल हुसैने निजर बलत जयी हुआ नाय, इंडी मित्र जोटर बलते धुबुरीत जयलाभ करिछे सांसद रकिबुल हुसैने। आर रकिबुल हुसैनर जयक लै एनेदरे धुबुरीर प्राक्तन सांसद बदरुद्दीन आजमले विस्फोरक मंतव्य करा देखिबले पोवा गैछे। आमि अबिस्तारे खबरटो लै अहार चेष्टा करिम। নিজকে ধুবুরীর রজা আখ্যা দিছে এতিয়া বদরুদ্দিন আজমলে। ধুবুরীত রকিবুল হুসেইনের জাদু নহয়, ইন্ডি মিত্রজোটর জাদুত জয়ী হয়েছে রকিবুল হুসেইন। বিরোধী মিত্রজোটর বিজেপি হাতাও দেশ বাঁচাও স্লোগানে জয়ী করালে রকিবুল হুসেইনক। আর ধুবুরীত কোনেও রকিবুল হুসেইনক চিনি নাপায়। রকিবুল হুসেইনক কোনেও চিনি নাপায় ধুবুরীত বলে উল্লেখ করেছে বদরুদ্দিন আজমলে। বিশ বছরে ধুবুরী জনতায় কেবল আজমলক চিনি পায়। বিশ বছরে ধুবুরী জনতা কেবল আজমলক চিনি পায় বলে কৈছে। নিজ শক্তি সামর্থ্যে ভোট পোৱা নাই রকিবুল হুসেইনে। রকিবুল হুসেইনের জয়ক লৈ এনেদৰে কঠোর সমালোচনা বদরুদ্দিন আজমলর। ইন্ডি মিত্র জোটর আশীর্বাদতে ধুবুরীত জয়ী হল রকিবুল হুসেইন। নিজকে বহুত ডাঙর নেতা বলে ভাবিব নালাগে সাংসদ রকিবুল হুসেইনে। রকিবুল হুসেইনক লৈ এনেদৰে এটা ডাঙর মন্তব্য প্রাক্তন সাংসদ বদরুদ্দিন আজমলর। রকিবুল হুসেইন চামগুৰিতহে রজা, ধুবুরীত রজা নহয়। ধুবুরীর জনতার ভোট লৈ ধুবুরী জনতাক এক পেকেটও সাহায্য সামগ্রী দিয়া নাই রকিবুলে। আর সাংসদ রকিবুল হুসেইনের জয়ক লৈ এনেদৰে বিস্ফোরক মন্তব্য করেছে এতিয়া বদরুদ্দিন আজমলে। ধুবুরীত রকিবুল হুসেইনের জাদু নহয়, ইন্ডি মিত্র জোটর জাদু, আর তার বাবে হে রকিবুল হুসেইন জয়লাভ করেছে বলে উল্লেখ করেছে। বিরোধী মিত্র জোটর বিজেপি হাতাও দেশ বাঁচাও স্লোগানে জয়ী করালে রকিবুল হুসেইনক। আর ধুবুরীত কোনেও রকিবুল হুসেইনক চিনি নাপায়। ধুবুরীত কোনেও রকিবুল হুসেইনক চিনি নাপায় বলে উল্লেখ করেছে। বিশ বছরে ধুবুরী জনতাই কেবল আজমলক চিনি পায়। বিশটা বছরে ধুবুরীত আজমলক চিনি পায় ধুবুরীবাসীয়ে বলে উল্লেখ করেছে। আর নিজ শক্তি সামর্থ্যে জয়লাভ করা নাই রকিবুল হুসেইনে। আর যদি জিকিছে সেয়া হয়েছে ইন্দ্রি মিত্রজোটর সমর্থনতহে এতিয়া জয়লাভ করেছে সাংসদ রকিবুল হুসেইনে। এনেদরে প্রাক্তন সাংসদ বদরুদ্দিন আজমলে উল্লেখ করে কৈছে যে ধুবুরীত রজা এজনই, সেয়া হয়েছে বদরুদ্দিন আজমল। চামগুৰিত রজা হব পাৰে রকিবুল হুসেইন, কিন্তু ধুবুরীত বদরুদ্দিন আজমল রজা বলে উল্লেখ করেছে। আর ধুবুরীত রকিবুল হুসেইনক কোনেও চিনি নাপায়। রকিবুল হুসেইন নতুন ইন্দ্রি মিত্রজোটর সমর্থনতহে জয়লাভ করেছে রকিবুল হুসেইনে। আর অন্যথা পরাজয় বরণ করিলেহেতেন রকিবুল হুসেইনে। এনেদরে বিস্ফোরক মন্তব্য প্রাক্তন সাংসদ বদরুদ্দিন আজমলর। মৌলানা বদরুদ্দিন আজমলে কি কৈছিল এই মুহূর্তত আমি এক্সক্লুসিভ সেই মন্তব্য আগবহার চেষ্টা করি। और कह रहे बीजेपी हटाओ और देश बचाओ, लोगों का नारा था। और यहाँ हमारा शाल मारा भी कामा है धुबरी में भी। ये रकीबुल हुसैन साहब का कोई जादू नहीं है। कौन रकीबुल हुसैन साहब को जानता है? यहाँ लोग अजमल को जानते हैं आज 20 साल। इसलिए जो वोट मिला है वो उनकी कैपेसिटी में नहीं मिला, इंडिया गठबंधन की कैपेसिटी में मिला। उनको इंडिया गठबंधन का शुक्रिया अदा करना चाहिए, ना ये कि मेरे वजह से मैं इतना बड़ा लीडर हूँ। इतना बड़ा लीडर होंगे वो सामागुड़ी में, धुबड़ी में नहीं थे। ऐसा देखा गया है कि रकीबुल हुसैन ने जिस तरह से रिलीफ देना चाहिए था उस तरह से दिया है? दिया ही नहीं है। उस तरह से क्या मतलब? वो सामागुड़ी में दे रहे क्योंकि उनको बेटे को इलेक्शन लड़ाना है। 2000 पैकेट उन्होंने वहाँ भेज दिया, पेपरों में आया, सोशल मीडिया में आया है। और यहाँ अभी तक 20 पैकेट भी उन्होंने नहीं दिया। ये बड़े शर्म और लज्जा की बात है। वोट इतने लाखों लोगों का लिया उन्होंने, लोगों ने उनको झोली भर के वोट दिया और उन्होंने अभी तक उनको कटोरा भर के भी पानी नहीं दिया। सर, लोगों के बीच में आप जा रहे हैं, किस तरह लोग आपसे? लोग बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दे रहे हैं, बहुत अच्छा पा रहे हैं और कह रहे हैं कि ये बहुत शर्म की बात है कि नए जो MP है ये कुछ भी नहीं, खाली हाथ घूम रहे हैं और आए हैं तो उतरते भी नहीं है, नाव से डरते हैं। हम लोग तो पानी में पैदा हुए, पानी में रहते हैं, तैरना जानते हैं, हमें क्या डर है? हम कोई जैकेट पहन के नहीं आए। वो लोग आर्मी का जैकेट पहन के घबरा के उतरते नहीं है, पानी से हाथ हिलाते हैं। लोग भी उनको टाटा बाई बाई कह रहे हैं। ओके, बीजेपी हटाओ और देश बचाओ ये लोगों का नारा था। वो यहाँ हमारा शाल मारा भी कामा है धुबड़ी में भी। ये रकीबुल हुसैन साहब का कोई जादू नहीं है। कौन रकीबुल हुसैन साहब को जानता है? यहाँ लोग अजमल को जानते हैं आज 20 साल। इसलिए जो वोट मिला है वो उनकी कैपेसिटी में नहीं मिला, इंडिया गठबंधन की कैपेसिटी में मिला। उनको इंडिया गठबंधन का शुक्रिया अदा करना चाहिए, ना ये कि मेरे वजह से मैं इतना बड़ा लीडर हूँ। इतना बड़ा लीडर होंगे वो सामागुड़ी में, धुबड़ी में नहीं थे। ऐसा देखा गया है कि रकीबुल हुसैन ने जिस तरह से रिलीफ देना चाहिए था उस तरह से दिया है? दिया ही नहीं है।
उस तरह से क्या मतलब, वो शामागुड़ी में दे रहे क्योंकि उनको बेटे को इलेक्शन लड़ाना है। 2000 पैकेट उन्होंने वहाँ भेज दिया, पेपरों में आया, सोशल मीडिया में आया, और यहाँ अभी तक 20 पैकेट भी उन्होंने नहीं दिया। ये बड़े शर्म और लज्जा की बात है। আৰু আমি এই মন্তব্য শুনোৱাৰ চেষ্টা কৰিলোঁ। এনেদৰে এতিয়া ধুবুৰীৰ প্ৰাক্তন সাংসদ বদৰুদ্দিন আজমলে ৰকিবুল হুছেইনক লৈ কৰিছে বহুত বিস্ফোৰক মন্তব্য, য'ত কৈছে যে বিপুল ভোটত জয়লাভ কৰিছিল ৰকিবুল হুছেইনে, কিন্তু সেই ৰকিবুল হুছেইনে জয়লাভ কৰা নিজৰ বলত জয়লাভ কৰা নাই বুলি উল্লেখ কৰিছে এতিয়া প্ৰাক্তন সাংসদগৰাকী। আৰু বদৰুদ্দিন আজমলে কৈছে যে ৰকিবুল হুছেইনে ইন্দি মিত্ৰজোঁটৰ সমৰ্থনতহে জয়লাভ কৰিছে, আৰু বিৰোধীৰ যি শ্লোগান আছিল বিজেপি হটাও দেশ বচাও, সেই শ্লোগানৰ ভিত্তিতহে ধুবুৰীত জয়লাভ কৰিলে ৰকিবুল হুছেইনে বুলি উল্লেখ কৰিছে। আৰু ৰকিবুল হুছেইন ধুবুৰীৰ ৰজা নহয়, চামগুৰিৰ ৰজা হ'ব পাৰে ৰকিবুল হুছেইন, কিন্তু ধুবুৰীৰ ৰজা বদৰুদ্দিন আজমল, সেই কথা উল্লেখ কৰিছে সাংসদ বদৰুদ্দিন আজমলে। বদৰুদ্দিন আজমলৰ মন্তব্যটো আমি পুনৰবাৰ শুনোৱাৰ চেষ্টা কৰিম। বিজেপি হটাও আৰু দেশ বচাও যে লোকৰ কা নাৰা থা, वो यहाँ हमारा शालमारा में भी काम आया, धुबड़ी में भी। ये रकीबुल हुसैन साहब का कोई जादू नहीं है, कौन रकीबुल हुसैन साहब को जानता है, यहाँ लोग अजमल को जानते हैं आज 20 साल से। इसलिए जो वोट मिला है वो उनकी कैपेसिटी में नहीं मिला, इंडिया गठबंधन की कैपेसिटी में मिला। उनको इंडिया गठबंधन का शुक्रिया अदा करना चाहिए, ना ये कि मेरे वजह से मैं इतना बड़ा लीडर हूँ। इतना बड़ा लीडर होंगे वो शामागुड़ी में, धुबड़ी में नहीं थे। ऐसा देखा गया है कि रकीबुल हुसैन ने जिस तरह से रिलीफ देना चाहिए था उस तरह से दिया है? दिया ही नहीं है। उस तरह से क्या मतलब, वो शामागुड़ी में दे रहे क्योंकि उनको बेटे को इलेक्शन लड़ाना है। 2000 पैकेट उन्होंने वहाँ भेज दिया, पेपरों में आया, सोशल मीडिया में आया, और यहाँ अभी तक 20 पैकेट भी उन्होंने नहीं दिया। ये बड़े शर्म और लज्जा की बात है। वोट इतने लाखों लोगों का लिया उन्होंने, लोगों ने उनको झोली भर के वोट दिया, और उन्होंने अभी तक उनको कटोरा भर के भी पानी नहीं दिया। सर, लोगों के बीच में आप जा रहे हैं, किस तरह लोग आपसे? लोग बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दे रहे हैं, बहुत अच्छा पा रहे हैं, और कह रहे हैं कि ये बहुत शर्म की बात है कि नए जो MP है ये कुछ भी नहीं, खाली हाथ घूम रहे हैं, और आए हैं तो उतरते भी नहीं है, नाव से डरते हैं। हम लोग तो पानी में पैदा हुए, पानी में रहते हैं, तैरना जानते हैं, हमें क्या डर है? हम कोई जैकेट पहन के नहीं आए, वो लोग आर्मी का जैकेट पहन के घबरा के उतरते नहीं है, पानी से हाथ हिलाते हैं, लोग भी उनको टाटा बाई बाई कह रहे हैं। ओके, तो बीजेपी हटाओ और देश बचाओ जो लोगों का नारा था,